1 गिलास दूध और उसमें देसी घी की जलेबी ये डालकर इसको उबाल कर पी लेंगे तो सर्दियों में होने वाली खांसी बिल्कुल नहीं होगी। अभी आप देखिए कैसे उबलता है दूध। जब तक दूध उबलता है तब तक हमने नोटिस करना है कि क्या जीवन में हमने वो सब चीज़ें यूज़ करनी शुरू की हैं जो हमारे बुजुर्ग करते थे। उनकी हेल्थ क्यों मेंटेन रहती थी? उनकी हेल्थ मेंटेन इसलिए रहती थी कि उनकी डाइट में खाने पीने का सिस्टम अच्छा था। और हमारे साथ क्या हो रहा है, हम लोग आज के जंक फूड और बाहर का खाना खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। यदि हमको हेल्दी रहना है, बिना बीमारियों के रहना है, तो हमको प्रॉपर एक सिस्टम मेंटेन करना पड़ेगा। दूध उबलना शुरू हो गया है और लगातार ये उबलेगा। तब तक उबालना जब तक जलेबियों का पूरा जो असर है वो दूध में ना आ जाए। देखो जलेबियाँ नरम हो चुकी हैं और ऐसे करते टूट भी रही हैं। अब दूध अच्छे से उबल चुका है, तो उबाले आ चुके हैं। अब इसको हम उतार लेंगे और गिलास में डाल के इस दूध को रात को सोते समय पीना है, साथ साथ जलेबियों को खाना भी है। यदि ये काम आप करेंगे तो ज़िंदगी में कभी आपको खांसी नहीं होगी। आप करिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।